अगर आपके बेबी को बार बार हिकअप्स आ रही हैं तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। न्यूबॉर्न बेबीज में हिकअप्स नॉर्मल होती है, ज़्यादातर फीड के बाद जब बेबी थोड़ी हवा निकल लेता है। बेबी का स्टोमक और डायफ्राम अभी डेवलप हो रहा होता है, इसलिए हिकअप्स आती हैं। इसे रोकने के लिए कुछ स्पेशल करना ज़रूरी नहीं है, बस बेबी को अपराइट रखो और अच्छे से बर्पिंग कराओ। बिना डॉक्टर की एडवाइस के ग्राइप वाटर या पानी देना अवॉइड करो। हिकअप्स खुद ही थोड़ी देर में ठीक हो जाते हैं। सेव दिस रील एंड शेयर विद एवरी न्यू पेरेंट्स।